बहुत सारे लोगों को लगता है कि स्पेस में आवाज़ मौजूद नहीं होती, लेकिन स्पेस में मौजूद हर ऑब्जेक्ट की एक अपनी आवाज़ होती है, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की फॉर्म में घूम रही होती है, जिन्हें हम रेडियो वेव की मदद से कन्वर्ट करके सुन सकते हैं। तो चलिए सुनते हैं अपने सोलर सिस्टम के कुछ प्लैनेट्स की आवाज़ें। नंबर 1, सन। नंबर 2, मरकरी। नंबर 3, वीनस। नंबर 4, अर्थ। नंबर 5, मार्स। है ना इंटरेस्टिंग? तो इसी तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।